हाय फ्रेंड्स, आई एम आरुषि। आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाई हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट तो लिख भी दीजिएगा अगर आपको अच्छा लगे तो, और साथ ही से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो आज मैं आपको इस इंटरेस्टिंग वीडियो में एक पोएम दिखाने वाली हूँ और सुनाने भी वाली हूँ। तो बट एक बात बता दे रही हूँ कि इस कविता के जो कवि का नाम है वो मैं लास्ट में बताऊँगी और दिखा भी दूँगी। चलिए आज मैं आपको दिखाती हूँ। नाव बनाओ पोएम। चलिए, तो दोस्तों जैसा कि मैंने कहा था कि इस पोएम के टाइटल का नाम है नाव बनाओ। चलिए स्टार्ट करते हैं पोएम को पढ़ना। नाव बनाओ भैया मेरे जल्दी आओ, वह देखो पानी आया है, गिर कर बादल छाया, सात समुंदर भर लाया है, तुम रस का सागर भर लाओ, भैया मेरे जल्दी आओ, पानी सचमुच खूब पड़ेगा, लंबी चौड़ी गली भरेगा, लाकर घर में नदी धरेगा, ऐसे में तुम भी लहराओ, भैया मेरे जल्दी आओ, गुल्लक भारी अपनी खोलो, हल्की मेरी नहीं टटोलो, पैसे नए ही रोलो, फिर बाजार लपक तुम लाओ, भैया मेरे जल्दी आओ, ले आओ कागज चमकीला, लाल हरा या नीला पीला, रंग बिरंगा खूब रंगीला, कैंची चुटकी हाथ चलाओ, भैया मेरे जल्दी आओ, छप छप कर कूड़े से अड़ती बूंदो लहरी लड़ती भरती, सबकी आंखों चढ़ती करती, नाव तेरा तैरा मुझको हंसाओ, भैया मेरे जल्दी आओ, क्या कहते मेरे क्या बस का, क्यों तब फिर यह किसके बस का, खोट सभी है बस आलस का, आलस छोड़ो सब कर पाओ, भैया मेरे जल्दी आओ। तो दोस्तों